कि रेलवे में सबसे अच्छा ऐप्स कौन सा है और इससे कैसे आप अपने ट्रेन का ट्रैक कर सकते हो और कैसे आप जान सकते हो। तो चलो हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो लोग हमारा ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं करें कृपया सब्सक्राइब कर लें भाई लोग। तो यहाँ लिखते हैं वेयर इज माई ट्रेन। ये देखिए जैसे किया ये आ गया। ये ऐप्स हमारे ऐप्स हमारे इंस्टॉल करके रखा है इसलिए इसे इंस्टॉल नहीं करना है। ये ओपन करते हैं, चलो देखते हैं ओपन करके। अब इसको ओपन करते हैं। देखो यहाँ पे ओपन करने पे पूछ रहा है कि कौन सी भाषा में। मान लो मैं इंग्लिश ही कर देता हूँ, इंग्लिश में ओके स्टार्ट। अब यहाँ पे पूछ रहा है कौन सा ट्रेन क्या सब कुछ पूछ रहा है। तो मैं कोई भी ट्रेन सर्च कर सकते हैं फाइंड इट। ठीक है, मैं मान लीजिए 11:13। ये देखो कम्यूटर एक्सप्रेस है जो चलती है कहाँ से, लोकमान्य तिलक से। इसमें पूछ रहा है कि लोकेशन से। ठीक है, यहाँ पे 3 चीज़ से आप देख सकते हैं। पहला तो इंटरनेट GPS। हाँ भाई संतोष, हाँ, और बताओ क्या होगा। अब देखिए कैसे अंधेरे में पड़ा है। ट्रेन कहाँ पहुँची पहुँची कहाँ पहुँच गई है। देखिए उसका एग्जैक्ट लोकेशन यहाँ पे सर्च मारिए अपने आप ऑटोमेटिक। देखिए ये यहाँ पहुँच गई है श्री सत्या साईं। तो ये लेट है, कितना लेट है ऐसे तो हम देख सकते हैं कि और ये अच्छा यूजफुल